ये एलजी की डायरेक्ट ड्राइव मशीन है फ्रंट लोड। इसमें नॉइज़ का इशू है। कस्टमर बता रहा भैया दिक्कत आ रही है इसमें चलाने में। अच्छा ठीक है, तो मशीन देखने आते हैं एलजी की ये। और इसको खोलने के बाद पता चलता है कि इसका स्पाइडर टूटा है, जिसकी वजह से इसकी प्लास्टिक भी कट गई है। अंदर काफ़ी हद तक प्लास्टिक इसकी कटी हुई है। और ये मशीन जो है काफ़ी पुरानी हो गई, ताकि गल भी चुकी है आगे पीछे से भी काफ़ी। तो उसको खोलते हैं पूरा मशीन को और देखते हैं कि पूरा नीचे भी एकदम गली शॉकर वॉकर सब ख़त्म हो चुके हैं इसके। और स्पाइडर की हालत देख ही सकते हैं आप, कितनी बुरी हालत है इसकी मशीन की। कायदे से चलती मशीन ये, ठीक है। और ये जो कट गया था ड्रम वो ये है। तो ये सब चेंज करने के बाद, फिर स्पाइडर वगैरह बदलने के बाद, उसको रिपेयर करने के बाद पड़ेगा, फिर मशीन फिर खड़ी हो जाती है और चलती है बेहतरीन एकदम पहले तरीके। और कोई आवाज़ नहीं, कोई नॉइस नहीं, कोई वाइब्रेशन नहीं, मशीन ओके हो गई है।